गुड इवनिंग एवरीवन, वेलकम टू अरुण सरस पाठशाला। सो फ्रेंड्स, इन माय प्रीवियस शॉर्ट वीडियो वेयर आई एक्सप्लेन यू लाइक आई एम गोइंग टू रिकॉर्ड अ वीडियो वेयर आई विल बी एक्सप्लेनिंग हाउ यू विल ट्रांसलेट योर डे टू डे हिंदी कॉन्वर्सेशन इन इंग्लिश। सो दिस वीडियो इज बेसिकली अबाउट दैट। सो इस वीडियो में आपको जो बेसिक आप डे टू डे इंग्लिश कॉन्वर्सेशन अपने घर में या अपने दोस्तों से या अपने साथी मित्रों से करते हैं, अगर उसे आपको इंग्लिश में बोलना होगा तो किस तरीके से बोलेंगे। सो वंस अगेन थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड गिविंग सो मच ऑफ लव टू माई प्रीवियस वीडियोज। सो इफ यू न्यू टू द चैनल, हिट द सब्सक्राइब बटन सो दैट यू विल बी नोटिफाइड व्हेनेवर आई विल कम ऑन यूट्यूब। सो गाइस, सबसे पहले बात करूंगा मैं, आई विल स्टार्ट विद द बेसिक कॉन्वर्सेशन दैट यू हैव फ्रेंड्स मॉर्निंग टिल इवनिंग व्हेन यू यू नो गेट आउट ऑफ योर बेड एंड व्हेन यू गो टू योर बेड। सो दिन की शुरुआत से लेकर दिन के अंत में जब आप बेड से उठते हो और बेड पर जाते हो, which are basic and common words that you use in Hindi and if you have to translate that in English, because you know if you will have to be fluent and regular English speaker, that has to start from the basic, that means from your day-to-day life. You have to first of all apply those things in your day-to-day conversation that is happening with your family member. You know the best thing about that, क्यों ऐसा करना चाहिए, इज दैट बिकॉज देयर इज नो फियर ऑफ बीइंग जज्ड। ठीक है, अगर जो चीजें आप बाहर प्रैक्टिस करना चाहते हो, ओके ठीक है, आपने बहुत सारी वीडियोस में देखा पीपल आर देयर हु आर कमिंग आउट एंड गिविंग यू सजेशंस लाइक गो इन फ्रंट ऑफ कैमरा, गो इन फ्रंट ऑफ मिरर, स्पीक इन फ्रंट ऑफ द कैमरा, हैव समबडी पोर्ट्रे समबडी इन फ्रंट ऑफ यू एंड यू यू नो ट्राई टू स्पीक इंग्लिश, रीड मैक्सिमम इंग्लिश न्यूज़पेपर, लिसन इंग्लिश पॉडकास्ट एंड इंग्लिश you know OTT platforms, Netflix and Amazon etc. Well, basically I think that since we are not the native English speaker, it becomes very important for us to practice something where I find or we find ourselves in a comfortable zone, that is our home. We have started our first word, the first word that came out from our mouth when we were small, that was mother. So that means that was at our home only. So घर जो है वो सबसे पहला स्कूल है। तो मुझे लगता है कि from your house you can improve and once you find yourself comfortable in speaking, then you can carry out those things to outside as well. So this is something which I wanted to give you. मेरे हिसाब से लगता है कि अगर आप English सच में बोलना चाहते हैं, you are very desperate to speak English, but you are fear, you are afraid. Like you don't know how to speak it out and how people are going to, you know, react. Of course, there is always one feeling to be judged. So if you want to go out in front of people and speak English fluently and confidently, so before, you know, जो बोलते ना practice session, जैसे players international match या real match से पहले practice session करते हैं, तो your house will be the practice, net practice आपकी आपके घर में होगी. So that will start from the very beginning and when you wake up in the morning, the moment you wake up in the morning, you go to your parents or family members and generally everybody listens to each other. Everyone with, you know, I don't think there would be anyone who will be missing their family member with subah ka namaskar, something like that. We haven't been so formal with our family relative and we shouldn't be, hona bhi nahi chahiye humko. So we start our day-to-day conversation in the very beginning stating that good morning everyone. This is something what or good morning mama, good morning to your father, good morning to your sisters or whatever. Wo to theek hai English mein ho gaya. After that, जैसे आपको जस्ट सुबह से ही उठते हैं और पहले से ही चिल्लाते हैं मम्मी चाय मिलेगी क्या, या somebody if your sister is there if I'll get the tea. देखो मैंने इंग्लिश में बोला इसे, जब आप ये चीज बोलेंगे भाई चाय भाई नहीं मिलेगी क्या, तो आप इसको जब इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे इंस्टेड ऑफ सेइंग, कल से आप इसको प्रैक्टिस करिए, जब आप अपने बेड से उठे या बहुत लोगों को बेड टी भी चाहिए होती है, तो वहां पर जब आपको मंगाना हो या बोलना हो कि भाई मुझे चाय चाहिए, तो कैन आई गेट माई टी और कैन आई गेट माई कॉफी, क्या मुझे मेरी कॉफी मिलेगी, ये एक तरीका हुआ. दूसरा तरीके आप जो बोल सकते हैं, मम्मी मुझे चाय कब मिलेगी, व्हेन विल आई गेट माई कॉफी, व्हेन विल आई गेट माई टी. ध्यान रखिए, जब भी आपको किसी भी सेंटेंस को बनाना हो जिसके अंत में गा है, गी है, गे है, ऐसा कुछ आए, तो वो फ्यूचर टेंस होता है. फ्यूचर मतलब जो फ्यूचर की बात बताता है. मैं टेंस में नहीं जाता हूं, आपको सिंपल सा रूल बताता हूं. आप कोई भी सेंटेंस बोलना चाहते हैं जिसके एंड में गा, गी, गे आए, तो वहां पे विल शैल का यूज कर लेना. जैसे क्या मुझे मेरी चाय मिलेगी, तो विल आई गेट माय टी.
मुझे मेरी चाय कब मिलेगी? When will I get my tea? सिंपल सिंपल। फिर आपको दूसरा जैसे कोई सेंटेंस मिला, आपको चाय आई, उसमें सपोज ब्रेड नहीं है या टोस्ट या समथिंग इज नॉट देयर, तो आप बोलोगे बटर नहीं लाए, बटर नहीं लाए या ब्रेड नहीं लाए। इसको जब आप इंग्लिश में बोलेंगे तो व्हाट विल यू से? डोंट यू ब्रिंग बटर? और व्हाट विल यू से? डिडंट यू ब्रिंग बटर? क्योंकि वो आपके पास आ चुका है, आपके पास आपके प्लेट में आ चुका है, तो आप जब उसे बताएंगे तो क्योंकि एक्शन कंप्लीट हो गई है, ठीक है। तो जब किसी एक्शन को कंप्लीट बताना है यानी वो कंप्लीट हो चुका है, तो अगर वो खत्म हुआ है प्रेजेंट में तो आप उसको प्रेजेंट परफेक्ट में हैव या हैज लगा सकते हैं। तो आप क्या बोलेंगे? हैवंट यू ब्रॉट दिस? अभी तक लाए नहीं आप? ये आपको तब बोलना होगा। लेकिन जब आपको ये बोलना हो कि आप बटर नहीं लाए, तो डिडंट यू ब्रिंग बटर? सिंपल, ठीक है। सामने से अगर मान लो रिस्पॉन्स आता है कि यस मैं अभी लाता हूं, आई ब्रिंग इट, मैं अभी लाती हूं या मैं अभी लाता हूं, सो आई ब्रिंग इट या आई ब्रिंग इट, ता हूं, ती हूं, ते हूं। सो जिस भी सेंटेंस के एंड में ता है, ती है, ते है, ऐसा कुछ आए तो उस पे आप सिर्फ V1 या SES लगाएंगे। अगर आपका जो है सेंटेंस किसी नाम के साथ हो रहा है तो आप वहां पे S लगा दीजिएगा। अगर आपके पास IVU दे हो रहा है तो आप वहां पे S मत लगाइएगा। बेसिकली ये टेंसेस के रूल है, इसीलिए आपको टेंसेस पढ़ाया जाता है। अगर आपको ये बोलना हो, सामने आपने बोला और सामने वाले ने रिस्पॉन्ड किया कि अभी लाता हूं, जस्ट नाउ आई ब्रिंग इट, वेट मैं लेकर आ रहा हूं, ओके मैं लेकर आता हूं, आई ब्रिंग इट, सिंपल। फिर आप अगर डे टू डे कॉन्वर्सेशन में कहते हो कि मामा मेरा रुमाल कहाँ है, ठीक है, वेयर इज माय हैंडकरचीफ, कहाँ, जब किसी चीज की प्लेस के बारे में आपको बात करनी हो तो वहां पे आप यूज करेंगे किसका? वेयर का। वंस अगेन, जब आप किसी चीज की प्लेस के बारे में बात कर रहे हैं तो आप बात करेंगे वेयर की। वेयर इज माय हैंडकरचीफ, कहाँ है, प्रेजेंट की बात कर रहे हैं। वेयर आर माय सॉक्स, दो होंगे तो प्लूरल में सॉक्स आर। Where are my socks? Where is my handkerchief? Okay? Where are my shoes? मेरे shoes कहाँ हैं? Okay? Then अगर आपको पूछना हो मेरी dress इस्त्री हुई है या नहीं, तो is my dress ironed? देखो ये basic sentences हैं जो आप day to day अपने घर में बोलते हैं। इसको आप अभी से practice करें कि आप इसे English में कैसे बोलेंगे। जैसे आपको यही बोलना हुआ, ये सेंटेंस मैंने कहा कि क्या मेरे कपड़े इस्त्री हुए हैं, तो इंस्टेड ऑफ सेइंग दैट व्हाट विल यू से? आर माय क्लोथ्स आयरन्ड? क्लोथ्स, ध्यान दीजिएगा, प्लूरल, एक से ज्यादा, तो आर, ठीक है। एक शर्ट की बात करते हो, इज माय व्हाइट शर्ट आयरन्ड? एक अपने व्हाइट शर्ट की बात कर रहे हो तो इज माय व्हाइट शर्ट आयरन्ड? इज माय पैंट आयरन्ड? बट अगर आप बोल रहे हो पैंट्स, अगर वहां पर एस ऐड कर रहे हो तो आपको आगे लगाना पड़ेगा आर, दैट शोज दैट इट्स अ प्लूरल नाउन। तो आर माय पैंट्स आयरन्ड? आर माय शर्ट्स आयरन्ड? ठीक है, सामने से रिस्पांस आता है नो, अभी बाकी है, ध्यान से सुनना, अभी बाकी है, इट इज स्टिल लेफ्ट, अभी बाकी है, प्रेजेंट में क्या बाकी है? क्लोज, इट इज अभी भी, यानी स्टिल, वर्ड्स नोटिस करना, अभी भी बाकी है, इट इज स्टिल लेफ्ट, ठीक है। फिर कॉन्वर्सेशन होता है, मान लो यू आर गेटिंग रेडी फॉर योर ऑफिस, आपको सारी चीजें मिल गई, नाउ यू आर गोइंग, अब आप जा रहे हैं, ठीक है, तो व्हाट यू विल, व्हाट, हाउ विल यू यू नो से गुड बाय, या फिर यू नो, फिर तो आप जाने के टाइम क्या बोलोगे? बाय बाय एवरीवन, लेट्स मीट इन इवनिंग, शाम को मिलते हैं, लेट्स कैच अप इन द इवनिंग, लेट्स मीट इन इवनिंग, कैच अप इन द इवनिंग, ओके आई विल मीट ऑल ऑफ यू इन द इवनिंग, ठीक है, शाम को आता हूं, बोलते हैं ना, चलिए शाम को आता हूं, तो लेट्स मीट इन द इवनिंग, लेट्स कैच अप इन द इवनिंग, शाम को मिलते हैं, ठीक है, जनरली जब आप बोलते हो शाम को मिलते हैं। फिर आप ऑफिस में हो, यू आर टॉकिंग टू योर कलीग्स, तो वहां पर तो आपको मे बी यू माइट फील कॉन्शियस कि सामने वाले को अगर अच्छी इंग्लिश आती है तो वो मुझे जज कर जाए, डोंट से। व्हेन यू कम बैक होम, जब आप घर वापस आते हो, ध्यान दीजिएगा एक एक वर्ड को, ये आपको बोलना भी पड़ सकता है रियल लाइफ में, कभी आपको ऐसा बोलना होगा कि जब तुम वापस आओगे तो when will you come, ओके, when will you come, कब वापस आओगे, जब तुम वापस आओगे तो when you will come, you will have to bring this, जब तुम वापस आओगे, question देखना, तुम वापस कब आओगे, तो when will you come, जब तुम वापस आओगे, when you will come,
एक में कंजंक्शन बन रहा है और एक में डब्ल्यू एच क्वेश्चन बन रहा है, जरा डिफरेंस देखना। जब तुम वापस आओगे, when you will come, तुम वापस कब आओगे, when will you come, this is the difference between एक में डब्ल्यू एच क्वेश्चन इंट्रोगेटिव की तरह यूज हो रहा है when, और दूसरे में when जो है वो एज ए कंजंक्शन यूज हो रहा है। सो when you will come, जब तुम आओगे, I'll go with you, मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा। ठीक है, सपोज आपने घर पे किसी को बोला है कि टुडे विल हैव पार्टी, आज हम बाहर चलेंगे नाश्ते के लिए। अगर आपको ये बोलना है कि चलिए आज हम बाहर चलते हैं, सो लेट्स गो आउट, फिर से बाहर चलते हैं, लेट्स गो आउट। फिर आपका अगर डेली कॉन्वर्सेशन है, आपको खाने में क्या पसंद है, व्हाट वुड यू लाइक टू हैव इन योर डिनर, इफ इट इज अबाउट नाइट, ब्रेकफास्ट है, मॉर्निंग टाइम है, तो व्हाट वुड यू लाइक टू हैव इन योर ब्रेकफास्ट। ध्यान से आप किसी की चॉइस पूछ रहे हैं, तो जब भी आप चॉइस की बात करें तो वहां पर यूज करेंगे वुड। व्हाट वुड यू लाइक टू हैव इन योर ब्रेकफास्ट, इन योर लंच, इन डिनर, डिपेंडिंग ऑन द टाइम। सुबह है तो ब्रेकफास्ट, आफ्टरनून में है तो लंच, एंड इवनिंग में है तो डिनर। ओके, फिर आपका बेसिक, ये मैंने कुछ सेंटेंसेस बताए हैं जो आप यूज करेंगे। सपोज अगर आपको किसी को बोलना है, मैं नहीं आ सकता क्योंकि मैं बिजी हूं, सेंटेंस है, मैं नहीं आ सकता क्योंकि मैं बिजी हूं, तो आपको पहले सेंटेंस का बनाना है, मैं नहीं आ सकता। सकता मॉडल वर्ब बहुत काम की चीज है, ध्यान रखना। जब आपको कोई स्पेशल मीनिंग देनी हो, किसी को ऑर्डर करना हो, किसी को रिक्वेस्ट करनी हो, किसी के साथ आपको बताना है उसकी एबिलिटी में, आपको बताना है कि वो हो सकता है कि नहीं हो सकता, परमिशन देनी है, तो आप बेसिक हेल्पिंग वर्ब इज एम आर वाज वेर हैज हैव एट से काम नहीं चलेगा। जैसे यहां पे बोलना है आपको कि मैं नहीं आ सकता, आई कैन नॉट कम, फिर से सुनिए, आई कैन नॉट कम, मैं नहीं आ सकता क्योंकि, बिकॉज, या फिर उसकी जगह द रीजन इज दैट, इतना बड़ा यूज करिए कंजंक्शन, द रीजन इज दैट, कारण यह है कि, या फिर क्योंकि, बिकॉज, I cannot come because I have some other work. मेरे पास कुछ और काम है। फिर दूसरा सेंटेंस अगर आपका ऐसा है कि मैं बिजी हूं, मेरे पास काम है, I'm a bit busy, थोड़ा बिजी हूं। देखो अगर आप बोल रहे हो सिर्फ मैं बिजी हूं, तो I'm busy, मैं थोड़ा बिजी हूं, I'm a bit busy, bit word यूज हो जाएगा जब आपको थोड़ा बोलना होगा। ये बेसिक कॉन्वर्सेशन है, डे टू डे लाइफ में जो सेंटेंसेस आप हिंदी में बोलते हो, आप इन्हीं को ट्राई करिए इंग्लिश के। ध्यान रखिए दोस्तों, कोई भी ऐसा आज तक इंग्लिश का स्पीकर नहीं हुआ है जिसने, हम अपनी बात कर रहे हैं, दोस हु आर नॉट नेटिव इंग्लिश स्पीकर, जो हिंदी जो है बेसिकली हिंदी रिलीजन से या हिंदी लैंग्वेज को बिलोंग करते हैं और उससे उनको इंग्लिश सीखना है, तो वी ऑल लर्न लाइक दिस। तो हमें बेसिक सेंटेंसेस जो हमारे घरों में होते हैं उनसे ही शुरुआत करनी पड़ेगी। जब एक बार आप कॉन्फिडेंट हो जाओगे अपने घर के डे टू डे सेंटेंसेस में, तब आप जब बाहर जाओगे ना, तो यू विल नॉट हैव दैट फियर ऑफ बीइंग जज्ड, बिकॉज़ तुम्हें पता है यू आर नाउ क्वाइट वेल, अब काफी आप अच्छा बोल पा रहे हो, यू आर नाउ लिटिल बिट एज कंपेयर टू प्रीवियस स्टेज, नाउ यू मोर कॉन्फिडेंट, यू आर सेइंग वर्ड प्रॉपरली, योर प्रोनाउंसिएशन हैज इंप्रूव्ड। सी, मैं प्रोनाउंसिएशन पार्ट पे अभी नहीं जा रहा हूँ, बिकॉज दैट इज टोटली अ डिफरेंट टॉपिक, कैसे प्रोनाउंसिएट करना है, क्या टोन होगा। अभी हम बात कर रहे हैं कि भाई पहले सेंटेंस तो बन जाए, तब टोन सीधे करें। अभी हमारे पास सेंटेंस ही नहीं है, तो टोन बराबर करके क्या करेंगे, क्योंकि टोन भी तभी बराबर होगा जब आपके पास वर्ड होंगे। सो यू नीड दो सेंटेंसेस, आई टोल्ड इन माई प्रीवियस वीडियो, इंस्टेड ऑफ यूजिंग दीज वोकैब्स, इट्स ऑलवेज बेटर टू प्रिपेयर सेंटेंसेस। अब आपको अगर ऐसा बोलना है, ये सारी चीजें जो मैंने आपको बताई, इसी को इंग्लिश में भी बोला जा सकता है। ओके, सो बेसिकली व्हाट यू हैव टू डू, सो आमतौर पर आपको क्या करना चाहिए, व्हाट यू शुड डू, आपको क्या करना चाहिए, व्हाट यू शुड डू, क्या करना चाहिए, आपको उसकी मदद करनी चाहिए थी, यू शुड हैव हेल्प्ड हिम, आपको उसकी मदद करनी चाहिए थी, यू शुड हैव हेल्प्ड हिम और हर, उसने मेरा साथ नहीं दिया, he wasn't with me, वो मेरे साथ नहीं थी, okay? वो मेरे साथ नहीं थी, okay? he did not support me, उसने मुझे support नहीं किया या मेरा साथ नहीं दिया। इसको आप इंग्लिश में जब आपको बोलना पड़े, ऐसा किसी दोस्त को बोलना, यार तू तो ऐसा ही करता रहता है, तू तो हमेशा चला जाता है, एवरी टाइम यू डू दिस यू नेवर सपोर्ट मी, तुम कभी मुझे सपोर्ट नहीं करते। ध्यान दीजिए ना सेंटेंसेस, दीज ऑल सेंटेंसेस यू प्रैक्टिस विद योर फ्रेंड्स,
with your family, they are the first who are going to teach you. उन्हीं से आप सीखेंगे. And when जो भी हो सकता है तो और मरोड़ के गलत सही एक बार बोलना शुरू करो. First thing is that word should come out of your mouth. मुंह से शब्द निकले तो सही पहले, फिर करेक्ट करें उसको. अभी तो निकल ही नहीं रहा है, पूरी तरह से चोकअप हुआ पड़ा हुआ है. दोस्तों मैंने वर्ड बोला चोकअप, मतलब जब कोई चीज फंस जाए ठीक है कहीं पर, तो वहां पर हम यूज करते हैं वर्ड चोकड, फंस गया पूरा. ठीक है, फिर से जैसे कि मोबाइल या कैमरा रिकॉर्ड कर रहा है, तो इस मोबाइल से वीडियो अच्छी रिकॉर्ड होती है. विद दिस मोबाइल द वीडियो क्लैरिटी इज क्वाइट वेल. The recording of video or the content of video quality is quite well. काफी अच्छी है, ठीक है? क्या तुम नया मोबाइल लेने वाले हो? Are you going to purchase a new mobile? नहीं, मैं नहीं लेने वाला. No, I'm not. Which mobile should I buy or should I purchase? मुझे कौन सा मोबाइल लेना चाहिए? Well, I think you should go for whatever company you want to suggest. Okay? जैसे आपने कहा, I think you should go for an iPhone. तो आप कहते हो नहीं नहीं यार वो तो बहुत महंगा है. सॉरी माय डियर, इट्स आउट ऑफ माय बजट. वो बहुत महंगा है, इट इज वेरी कॉस्टली. ये बोलने की जगह आप ये भी बोल सकते हो, इट्स आउट ऑफ माय बजट, मेरे बजट के बाहर है. ठीक है, फिर बेसिकली आप घर पर जैसे कहा मैंने इवनिंग में आते हो, शाम के लंच में क्या है, व्हाट्स देयर इन डिनर. देखो आप बोलिए व्हाट इज देयर इन द डिनर, आप बेसिकली ऐसे बोलेंगे. जब आप एक बार आपकी फ्लुएंसी आ जाएगी तो आप क्या बोलेंगे, व्हाट्स देयर इन द डिनर, डिनर में क्या है. तो सामने से रिस्पॉन्स आया, आज डिनर में आपका फेवरेट खाना बना है. सो टुडे वी हैव योर फेवरेट फूड और योर समथिंग दैट इज वेरी फेवरेट ऑफ योर्स. आप देखो कई तरीके से बोल सकते हो, मीनिंग वही निकल के आएगी. समथिंग वी हैव टुडे वी हैव समथिंग विच यू आर गोइंग टू लव विच इज योर फेवरेट. आज हमारे पास कुछ ऐसा है जो आपका फेवरेट है. ठीक है, इसी सेंटेंस को हिंदी में इसका मतलब यही हुआ कि आज हमने आपका फेवरेट फूड बनाया. सो टुडे वी हैव मेड अ फेवरेट फूड ऑफ योर्स, आपका फेवरेट फूड बनाया है. ओके, सो ये हुआ आज का, मैं आज का सेशन जिसमें मैंने आपको क्या बताया, बेसिक जो वर्ड्स यूज कर सकते हैं. ठीक है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे कि अगर मुझे ये बोलना हो कि मुझे तो ये नहीं पता था कि तुम भी वहां पर होगे. फिर से सुनिएगा, मुझे ये नहीं पता था कि तुम भी वहां पर होगे. इस सेंटेंस को अगर मुझे इंग्लिश में कहना है तो मैं क्या कहूंगा, ये आपका पहला होमवर्क. दूसरा, अगर लिफ्ट चल रही होती तो मैं सीढ़ियों से नहीं आता. अगर फिर से सुनिएगा, अगर लिफ्ट चल रही होती तो मैं सीढ़ियों से नहीं आता. दूसरा सेंटेंस, ये दो हो गए. तीसरा, क्या तुमने सही समय पर फोन उठा लिया था. सुनिएगा, था, क्या तुमने सही समय पर फोन उठा लिया था. तीसरा सेंटेंस, टोटल पांच सेंटेंसेस होगा. नाउ फोर्थ, ठीक है, मेरा पूरा सामान बाहर भीग गया. मेरा पूरा सामान बाहर भीग गया, ये चौथा. पांचवा सेंटेंस, क्या आपको पता है ये सबसे बेस्ट, इंग्लिश बोल दिया, ये सबसे अच्छी जगह है इस शहर की. क्या तुम्हें पता है ये सबसे अच्छी जगह है इस शहर की. ये पांच सेंटेंसेस हैं जिनको आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे, कमेंट सेक्शन में बताएंगे. टॉप फाइव जो होंगे, जो फर्स्ट टॉप फाइव जो कमेंट करेंगे, उनको मैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में फीचर करूंगा. एंड थैंक यू सो मच गाइज, मैंने बायजूस पे कैसे टीचर बनते हैं ये वीडियो बनाई थी. पसंद आई हो तो एक बार जाके देखना, हालांकि रैंक कर गई वीडियो, आप लोगों ने इतने कमेंट किए हैं, एक तरीके का वहां समा बांध दिया है. ठीक है, डिस्कशन हो रही है, यू गाइज आर रियली डिस्कसिंग इन द कमेंट सेक्शन. और सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगी, अगर आप दोस्तों ध्यान दीजिए, अगर किसी को आपको इंग्लिश में बोलना होगा, द बेस्ट थिंग आई लव्ड अबाउट इट, The best thing I loved about it, मुझे सबसे अच्छी चीज उसके बारे में ये लगी, that people are giving answer to each other. लोग एक दूसरे के questions का solution दे रहे हैं और एक दूसरे की मदद कर रहे हैं. They are helping each other in the comment section, which is definitely a commendable job. And I really thank you all for doing this one. अगर आपको पसंद आए तो दो वीडियो यहाँ पे एंड स्क्रीन पे आएंगी, आप जाइए उनको देखिए, they are going to help you a lot. नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा
कि आप कैसे किसी को इंटरव्यू में अपने बारे में बताएंगे. हाउ विल यू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ इन एन इंटरव्यू आफ्टर गिविंग सो मेनी इंटरव्यूज ऑफलाइन और ऑनलाइन. वॉट एवर माई एक्सपीरियंस इज देयर आई एम गोइंग टू शेयर यू in next video share with you. So if you are really excited for that, please write down that also in comment section. And it's a humble request to all of you guys, agar aap video ko dekh rahe hain, 95% of you watch the video but you people do not subscribe. But it gives immense amount of pleasure when we see our user, our viewers are really loving us and they are subscribing. So guys, please do that. Next video mein milenge, tab tak ke liye apna dhyan rakhiye. आसपास साफ सफाई बनाए रखिए. बाय बाय, टेक केयर, लव यू.